आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अल कमाल टेक्निकल। एक नई वीडियो के साथ मैं हूं थोड़ा अपना वीर अली इमरान आपके पास एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुए हैं। ये है जी 1200 वाट यूपीएस की जनाब। ये देखिए सॉकेट ख़राब हो गई थी। ये वाली जो सॉकेट है ये देखिए सॉकेट नहीं लगा दी है। ये देखिए जी ओके हो गई है जी। और ये कॉपर में बना हुआ है। ये देखिए ये हीट सिंक लगा हुआ है। ये देखिए ये टेम्परेचर मीटर लगा हुआ है। सेंसर ये देखिए ये भी सेंसर लगा हुआ है। टेम्परेचर सेंसर बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है। कॉपर में ट्रांसफार्मर बैंड है। ये कैपेसिटर भी लगाया हुआ है। ये देखिए 10 यूएफ का। जो लोग साढ़े दोस्त भाई चैनल ते नए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। ए भाईजान देख लो, जो लोग यूपीएस बनवाना चाहते हैं, जो इन्वर्टर बनवाना चाहते हैं, कोई भी चीज़ बनवाना चाहते हैं, नंबर नोट कर लो 0308 37 45 909। वो रब्ता कर सकता है। आने वाली वीडियो तक सानू दो जी इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।